वेलकम सर, आपके लिए क्या पेश करूं? मुझे कुछ अच्छा सा मील चाहिए। ओके, अभी पेश करता हूँ। ये लीजिए सर, आपके लिए पैसे। गुड, वेरी गुड, मुझे पसंद आया। वेलकम सर, आपके लिए क्या पेश करूं? मुझे कुछ अच्छा सा मील चाहिए। ओके। ओहो, अच्छा है, मैं खुश हुआ, थैंक यू। वेलकम सर। बाय। ओए सर, आप क्या खाना चाहेंगे? मुझे कुछ अच्छा सा मील खिलाइए। ओके सर, आपके लिए फ्रेश मील अभी रेडी करवाता हूँ। मजा आया, थैंक यू। वेलकम सर। यस सर, बताइए आप क्या खाएंगे? ये लीजिए, आपका ऑर्डर रेडी है सर। अरे ये तो बहुत स्पाइसी है। आहा, मुझे बहुत तीखा लगा, पानी दो जल्दी मुझे। बाय बाय। आइए सर, वेलकम। आपके लिए आपका फेवरेट ऑर्डर मैं अभी लगाता हूँ। आप हमारे रेगुलर कस्टमर हैं। ये लीजिए सर, आपका फेवरेट बर्गर। मजा आ गया, वाह वाह वाह, बहुत अच्छा था।
ये लीजिए सर, आपका रेगुलर मील। मुझे ये बहुत पसंद है। अरे वाह, बहुत अच्छा था, मैं खुश हुआ। थैंक यू। वेलकम सर। बाय बाय। मेरा फेवरेट मील मुझे वापस खिलाओ। ओके सर, अभी रेडी करवाता हूँ। आज आपके लिए कोई दूसरा नया मील पेश करता हूँ सर। अरे वाह, ये तो बहुत लाजवाब था, मुझे मज़ा आ गया। थैंक यू सर, वेलकम। मुझे कुछ